नमस्कार मित्रों, मैं संदीप जैन आपका स्वागत करता हूं स्वस्थ मंथन चैनल में। मित्रों, आज हम बात करेंगे हृदयघात से संबंधित बीमारी के बारे में। एक ऐसी जड़ी बूटी जो आपके घर के आसपास ही इसका वृक्ष लगा रहता है, धार्मिक स्थानों पर, मंदिरों में। यह बहुत ही पूजनीय वृक्ष है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं पीपल के वृक्ष की। हिंदू धर्म ग्रंथों में पीपल को देवता के रूप में पूजा जाता है। पीपल के वृक्ष के पत्ते, इसके बहुत से औषधि प्रयोग हैं, लेकिन आज मैं मुख्यतः हार्ट पेशेंट के रोगियों के लिए मैं एक नुस्खा बताता हूं, एक मैं प्रयोग बताता हूं आपको। हार्ट के लिए, जो हार्ट पेशेंट है, किसी को हार्ट की बीमारी है और वो प्राथमिक रूप में है, पहला हार्ट अटैक हुआ हो, तो उसके लिए आपको इसके पत्तों को इस तरह इस्तेमाल करना है। आपको करना क्या है कि 15 पत्ते आपको लेना है, बिल्कुल साफ सुथरे, उसमें गांठ सी बन जाती है, वो आपको नहीं लेना। और उनको जैसे पान काटने वाले, पान की दुकान वाले पान काटने वाले पीछे से काटते हैं पान को और आगे से, इस तरह उनको आपको काट लेना है। अब इन पत्तों को 400 ग्राम पानी लेना आपको स्वच्छ, और उस पानी में आपको धीमी आंच पर उबालना है। जब पानी 1/3 रह जाए तो इसको छानकर ठंडी स्थान पर, इसको छाया में ठंडे स्थान पर रखते हैं। अब इसको दिन में 3 बार, सुबह 8 बजे, 11 बजे और दोपहर 2 बजे। इससे आपको हृदयघात की संभावना बिल्कुल ना के बराबर होगी और बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इस औषधि को आपको खाली पेट नहीं लेना है। कुछ ना कुछ नाश्ता, चाय, बिस्किट, जो भी आप खा सकते हैं, उसके बाद ही आप इस औषधि को लें। अब मैं आपको गुर्दे से संबंधित एक और प्रयोग बताता हूँ। नीम की छाल और पीपल की छाल दोनों को समान मात्रा में लें और इसको पीसकर पाउडर बना लें और एयर टाइट बोतल में भरकर रख लें। अब आपको इसको 2 चम्मच, चाय के चम्मच के बराबर लेना है। 400 ml पानी में इसको उबालना है और पानी जब 1/3 रह जाए तब यह आपकी औषधि बनकर तैयार है। इससे गुर्दे में बनने वाला क्रिएटिनिन और यूरिया समाप्त हो जाता है और गुर्दे को पुष्ट करता है। अगर सिर दर्द हो तो हम क्या करते हैं, तुरंत किसी मेडिकल से मेडिसिन लेते हैं। पीपल का वृक्ष लगा हो, 4 पत्ते तोड़ लेना है कोमल, और उनको धोकर मुंह में चबा चबा कर उसका रस निगल लेना है, बाकी थूक देना है। इससे क्या होगा दोस्तों, आपका सर दर्द उसी समय ठीक हो जाएगा। अब किसी को दमा हो, खांसी जा नहीं रही हो, सारी मेडिसिन कर ली हो, यह अद्भुत प्रयोग, पीपल के पत्तों को तोड़कर छाया में सुखा ले, पीस कर पाउडर बना ले। अब पाउडर बनाने के बाद रोज सुबह इसको 1/4 चम्मच शहद के साथ मिलाकर चाटे। इससे आपको पुरानी सी पुरानी खांसी और दमे की बीमारी में बहुत ही मदद मिलेगी। आयुर्वेदिक औषधि ही हैं जो किसी भी बीमारी को जड़ से खत्म कर सकती हैं। बाकी सभी दवाएं, एलोपैथिक और भी दूसरी दवाएं हैं, वो सिर्फ रोग को रोक कर रखती हैं, और जब आपने दवाएं खाने बंद कर दी तो वो रोग फिर से आपके
ऊपर हावी हो जाता है। लेकिन आयुर्वेदिक औषधि ऐसी हैं कि थोड़ा स्लो काम करती हैं लेकिन जड़ से खत्म करती हैं। आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, लाइक में कंजूसी ना करें, और जो इस चैनल पर नए आए हैं वो सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि ऐसी अद्भुत जानकारी मैं आपके लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।